दोस्तों, भारत में कुल 8,338 रेलवे स्टेशन हैं जो पूरे देश में फैले हुए हैं। इन रेलवे स्टेशन की मदद से रोजाना लाखों यात्री ट्रेन में सफर करते हैं और आज मैं आपको देश के सबसे बड़े और छोटे नाम वाले रेलवे स्टेशन के नाम बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बता दूंगी देश का सबसे बड़े नाम वाला रेलवे स्टेशन वेंकटन आरशिमा राजू वेरीपेटा है। इसकी स्पेलिंग में कुल 28 इंग्लिश वर्ड्स है। ये स्टेशन आंध्र प्रदेश में है। ये तमिलनाडु के बॉर्डर से सटा हुआ है। वहीं अगर बात करें देश के सबसे छोटे नाम वाले रेलवे स्टेशन की, तो ये उड़ीसा में स्थित आईबी स्टेशन है। इस स्टेशन का नाम शुरू होते ही खत्म हो जाता है। इस स्टेशन ने अपना नाम आईबी नदी से लिया है, जो कि महानदी की एक सहायक नदी है। तो अगर आपको कभी मौका मिले तो एक बार इन्हें देखने जरूर